एक गर्म दोपहर थी। सूरज तेजी से चमक रहा था। एक काला कौवा आसमान में उड़ रहा था। उसे बहुत प्यास लगी थी। कौवे ने हर जगह पानी ढूंढा, तालाब, घास और पेड़ के नीचे भी देखा, लेकिन कहीं पानी नहीं मिला। तभी उसे दिखाई दिया एक मिट्टी का घड़ा। वह खुशी से उड़ता हुआ उसके पास गया, लेकिन पानी बहुत नीचे था। कौवा उदास नहीं हुआ। उसने सोचा, मुझे कोई समझदारी से हल निकालना होगा। उसने छोटे छोटे कंकड़ उठाए और एक एक करके घड़े में डालने लगा। धीरे धीरे पानी ऊपर आने लगा। कौवे ने अपनी चोंच से ठंडा पानी पिया और मुस्कुराकर बोला, समझदारी से सोचने वाला कभी हार नहीं मानता। और फिर वह आसमान में ऊंचा उड़ गया, अपनी बुद्धि पर गर्व करते हुए।